हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। दिस इज चिराग यादव ब्लॉगर। आज हम आ चुके हैं एक नए ब्लॉग के साथ। सो गाइस, आज हम जाने वाले हैं पंचमकवि की टोरिया और आज आपको पूरी पंचमकवि की टोरिया घुमाएंगे। वहाँ पे बटुक भैरव जी का, माँ काली का और महादेव का और बजरंगबली का मंदिर है। सो आज आपको पूरा मंदिर दिखाएंगे और आपको पंचमकवि की टोरिया ले चलेंगे। और भाई लाया अपनी न्यू स्कूटी। सो आज इस स्कूटी से हम लोग जाएंगे और दिखाएंगे आपको पूरा मंदिर। सो आइए चलते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। चले भाई, चले भाई। और गाइस, वीडियो में बने रहे, काफी मजा आने वाला है मेरी न्यू स्कूटी से। तो गाइस फाइनली पहुंच चुके हैं पंचमकवि की टोरिया और ये है पीछे मंदिर। सो आइए चलते हैं गाइस। यहाँ पे बटुक भैरव जी का मंदिर है जिनके हम आपको दर्शन कराएंगे और मंदिर का पूरा व्यू देंगे। तो आइए गाइस, चलते हैं आपको दर्शन कराने। आइए। हम आ चुके हैं मंदिर के अंदर और ये पूरा मंदिर का है ग्राउंड और यहाँ से दिखता है वीर सिंह पैलेस भी यहाँ से दिखता है और इस साइड उन्नू की टोरिया भी हमें दिख जाती है और ये यहाँ पे मंदिर। सो गाइस आइए चलते हैं मंदिर और कराते हैं आपको बटुक भैरव जी के दर्शन। सीढ़ियाँ, अब चलते हैं सीढ़ियों से ऊपर और कराते हैं आपको बटुक भैरव जी के दर्शन। तो गाइस, वीडियो में बने रही ना, बहुत मजा आने वाला है। सो गाइस फाइनली आ चुके हैं काल भैरव जी के मंदिर और ये आप देख सकते हैं ये बटुक भैरव जी का मंदिर। और अभी मंदिर की चल रही है साफ सफाई क्योंकि दिवाली का टाइम। आप दर्शन कर सकते हो बटुक भैरव जी के। सो गाइस, बटुक भैरव जी के मंदिर के बगल में है ये माँ तारा का है मंदिर जो कि माँ पीताम्बरा की हैं बहन। आप इनके दर्शन कर सकते हैं और इनकी स्थापना गुरु जी ने करवाई थी। और ये जस्ट बगल में है बटुक भैरव जी का मंदिर जिनके अभी हमने आपको दर्शन कराए हैं। अंकल आप क्या अरे बता रहे थे, स्थापना है इनकी मतलब? ये भैरव जी का मंदिर स्वयंभू है। अच्छा, मतलब इनकी स्थापना कराई नहीं है। अच्छा। जैसे काली जी की, तारा की, शंकर जी की स्थापना है, ये स्वयंभू है। ये अपना मंदिर की कब हुई थी स्थापना? मंदिर तो बहुत प्राचीन है लगभग। अच्छा। और ये अपनी ये तारा माई की स्थापना स्वामी जी ने कराई थी। अच्छा, ये पीताम्बरा वाले गुरु जी थे, उन्होंने हाँ, कराई थी। इन्हें माँ पीताम्बरा की बहन भी 10 महाविद्याओं से एक जी है। सब में बड़ी है काली, पहले नंबर पे काली आती है, वो दाना है। ठीक है पंडित जी, धन्यवाद आपका। सो गाइस, पंडित जी का बोलना है कि ये बटुक भैरव जी की ये जो मूर्ति है एक किसी ने स्थापना नहीं कराई थी, ये स्वयं प्रकट हुई थी यहाँ पे। और ये जस्ट बगल में ही है हनुमान जी का मंदिर राइट साइड में। सो आइए चलते कराते हैं आपको बजरंगबली के दर्शन। आप कर सकते हो बजरंगबली के दर्शन। जय श्री राम। और गाइस ये आप व्यू भी देख सकते हो यहाँ का। और बगल में गाइस बड़ी प्यारी सी पेंटिंग बनी हुई है शिव जी की जो कि आप देख सकते हो। आइए चलते हैं आगे की ओर। और ये है एक विंडो है जहाँ से बटुक भैरव जी के दर्शन होते हैं। अभी साफ़ सफाई चल रही है तो फेस कवर है उनका। आइए चलते हैं ऊपर और मंदिर दिखाते हैं आपको। ये ऊपर जाती है ये माँ काली का है मंदिर। चलिए माँ काली के दर्शन कर लिए हैं, चलते हैं आगे। गाइस ये है एक हॉल टाइप का है यहाँ पे और यहाँ पे यज्ञ वगैरह होता है। और सामने एक विंडो है। चलिए आपको विंडो को दिखाते हैं व्यू। यहाँ से आपको बड़ा ही प्यारा व्यू मिल जाएगा। और ये यज्ञ वेदी, ये कुछ प्लांट लगे हुए हैं यहाँ पे। चलिए चलते हैं आगे और दिखाते हैं आपको आगे का व्यू। ऊपर गाइस शिव जी का मंदिर है जो कि हम आपको
दर्शन कराएंगे शिव जी के भी ऊपर। और यहाँ से गाइस आ रहा है बड़ा ही प्यारा व्यू जो कि हम दिखाते हैं आपको। सामने लिखा हुआ है ओम नमः शिवाय। मंदिर के अगल बगल गाइस पूरा एक जंगल है, हरा भरा। सो गाइस बटुक भैरव जी के दर्शन हम लोगों ने कर लिए हैं और बटुक भैरव जी के मंदिर के ऊपर है शिव जी का मंदिर और ये यहाँ पे है। तो आइए चलते हैं अंदर हम और कराते हैं आपको शिव जी के भी दर्शन। बोलो जय बोले। हर हर महादेव। चलन लियो दिखा दो उन्हें, शिव जी दिखा दो। सो गाइस हम लोगों ने आपको शिव जी के भी दर्शन करा दिए हैं और अब आपको थोड़ा बहुत ऊपर का देते हैं व्यू और करते हैं अपने ब्लॉग को यहीं से एंड। सो आइए गाइस ऊपर का भी आपको देते हैं व्यू। तो गाइस देखिए यहाँ से वीर सिंह पैलेस भी दिखता है और उल्लू की टोरिया भी दिखती है। देखिए यहाँ से पूरी नदियाँ दिखती है। सो गाइस ये है अपनी उड़नू की टोरिया और वो आप देख सकते हो वो है सोनागिर, जिसका हम कभी और ब्लॉग बनाएंगे। और उल्लू की टोरिया का भी ब्लॉग हम लोगों ने बनाया है, जिन ने नहीं देखा है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो आप उल्लू की टोरिया का भी ब्लॉग देख सकते हो और आगे आएगा सोनागिर का भी कभी ब्लॉग आएगा और वीर सिंह पैलेस का भी ब्लॉग डला हुआ है, जिसकी लिंक मैं आपको दोनों की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। सो आइए गाइस दिखाते हैं आपको आगे का व्यू भी। देखिए गाइस यहाँ पे कितना अच्छा लगता है, कभी आप आए टाइम मिले तो देखिए बाल भैरव के दर्शन भी करके जाए। चलन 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 चलन। सो गाइस करा दिए हमने आपको बटुक भैरव जी के दर्शन, मतलब कि पंचप कवि की टोरिया हमने आपको पूरी घुमा दी है और ऊपर शिव जी का मंदिर है उसके भी दर्शन करा दिए हैं। अब करते हैं अपने ब्लॉग को यहीं से एंड और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तो गाइस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।